बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद ज़ुबैर खान और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल छछ के रंग। कुछ अमदीद कहते हैं दोस्तों, आपको गोंदल मंडी का खूबसूरत व्यू दोस्तों आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हर वीडियो में लोकेशन भाई पूछते रहते हैं, बताता भी रहता हूँ कि ज़िला अटक, तहसील हज़रत गोंदल मंडी GT रोड के बिल्कुल साथ लगती है दोस्तों। मुनासिब कीमत गाय भी होती हैं, हर किस्म की गाय होती हैं। टोटल आपको मुकम्मल शौक करवाएंगे। वीडियो दोस्तों मुकम्मल देखा करें ताकि आपको रेट्स की नॉलेज हो, नस्ल का पता हो, ठीक है। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कर दिया करें। जो भाई चैनल पर पहली दफ़ा आते हैं, चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो कर दिया करें। भाई के पास खूबसूरत गायों का सेट मौजूद है। टोटल आपको इंशाल्लाह शौक करवाते हैं जी, ठीक है। तो पहले आपको दिखाते हैं, माशाल्लाह बिल्कुल ताज़ा सुई गाय मौजूद है, ठीक है। फ्रीजन गाय है। चले इसी को चला कर दिखाते हैं। ये वाली बिल्कुल अच्छा ताज़ी सुई है, बिल्कुल कल सुई है। हाँ बिल्कुल कल सुई है जी, ताज़ी सुई है, ठीक है। यहाँ से आपको दोस्तों चला कर दिखाएंगे। कोशिश होती है कि अच्छा हवाना दिखाऊं, ठीक है। जानवर देखा करें, शौक किया करें, लेना देना नसीब की बात होती है। मंडी की नॉलेज लिया करें, ठीक है। ये बाकी आपको यहाँ से भी दोस्तों शौक करवाते हैं इंशाल्लाह। ये देख सकते हैं, ठीक है। अच्छा बिल्कुल यानी कि ताज़ी सुई है। सुबह कल सुई है जी। बोला कितना तकरीबन बोला देता? 2 टाइम का 12 लीटर बोला दिया है जी, ठीक है। हवाने से लग रहा है। और दंदो कितनी है जी? मुंह से अभी नहीं है जी, ठीक है। यहाँ से भी आप देख सकते हैं जी। अच्छा मुंह से अभी नहीं है, हाँ जी। और डिमांड की आखने हो जी? डिमांड की आखने हो? 4,70,000 फाइनल इरादा सुन जी गाल जी। 4,30,000। लेकिन दोस्तों बताता चलो रेट हतमी नहीं होते, ठीक है। इसमें कमी बेशी हो ही जाती है। तो ये वाली गाय आपको दिखाते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली गाय आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट आपको दोस्तों गाय दिखाते हैं। माशाल्लाह ये देखें। तो ये 4,30 भाई फाइनल कर रहे हैं। लेकिन गाय अच्छी है, जानवर अच्छा है, ठीक है। आपको पता है नस्ल के पैसे होते हैं जानवर की। उसके हवाना देख कर उसका मतलब ये चीज़ होती है। ज़्यादा दूध देने वाले जानवरों के रेट भी थोड़े हाई होते हैं, ठीक है। आपको पता है एवरेज 10 से 12 लीटर दूध तो 4-5 लाख है ही डिमांड, ये तो आपको पता ही है, ठीक है। बाकी चले ये ताज़ी सुई है। नस्ल आपको बताता हूँ जी, साहिवाल। ये यहाँ से देख सकते हैं जी, ठीक है। यहाँ से खूबसूरत गाय है, बड़े बड़े थन, ठीक है। आपको पता है कि साहिवाल गायों की खास अलामत होती है। हल्का सा इसमें जर्सी क्रॉस भी है, मामूली सा, ठीक है। साहिवाल जर्सी क्रॉस में है ये गाय। बच्चा जी बच्चा साथ इसके नर है जी। जर्सी बछड़ा छोटा खूबसूरत गाय बिल्कुल। यहाँ से भी आपको कितने दिन हुए सुने ने? 3 दिन हुए हैं दोस्तों सुए हुए, ठीक है। और कितना दूध शुद्ध बोला शोला? दूध पक्का 10 लीटर, ठीक है। 10 लीटर दोस्तों दे रही है। यहाँ से आपको दिखा देते हैं। अच्छा और धंधो 6 दांत है, ठीक है। डिमांड की आपने हो? 3 लाख भी फाइनल इरादा सुन? 2,85,000 में दोस्तों ये वाली गाय हो जाएगी, ठीक है। तकरीबन 10 किलो कर रही है। लेकिन आपको पता है अच्छी खुराक दे, माहौल रखे तो जानवर एवरेज कैपेसिटी के अपना दूध बढ़ाते भी हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आपको दोस्तों गाय दिखाएंगे। तो अच्छे जानवर हैं, यहाँ से देख सकते हैं। हवाना देख सकते हैं, खूबसूरत अच्छा हवाना है, ठीक है। ये वाली। तो ये अगली दिखाते हैं जी, चोलिस्तानी। आपको यहाँ से दिखाएंगे दोस्तों चला कर भी, ठीक है। मेरी कोशिश होती है कि हर वीडियो को आपको बिल्कुल क्लियर करके जानवर दिखाऊं, ठीक है। ये देख सकते हैं, यहाँ से भी आप देख सकते हैं। क्या बात है, अच्छा हवाना खूबसूरत चीज़ है। यहाँ से आपको दिखाएंगे दोस्तों, ठीक है। ये अच्छा कितने दिन हुए सब सुने नहीं जी? 4 दिन हुए हैं दोस्तों। लाल बच्ची बच्चा नर है जी इसके साथ, ठीक है। ये देख सकते हैं। और दंदो नवी है, मुंह से नहीं है जी, ठीक है। दूध शुद्ध कितना देनी भी इस टाइम? 10 लीटर। मगर अगर कोई बंदा तो सको माल चल के ना इंशाल्लाह गारंटी है, कोई हेर फेर वाली धोखाबाजी फ्रॉड, ठीक है। मेरी कोशिश भी मंडी में भी ऐसे भाइयों से होती है। अगर मतलब है कि ये एतमाद वाले बंदे होते हैं दोस्तों, ठीक है, इंशाल्लाह गारंटी होती है। ये पक्के आने वाले दोस्तों मंडी के बंदे होते हैं। अमूमन मंडी में बहुत ज़्यादा आजकल फ्रॉड हैं, ठीक है। तो आप थोड़े से होशियार रहा करें, जो नए बंदे होते हैं थोड़ा सा समझ किया करें, ठीक है। बाकी भाई का कॉन्टैक्ट नंबर दूंगा। गाय इनके पास अच्छा इतना की डिमांड कितनी आखिरी पे हो? 3 लाख फाइनल इरादा सुन जी गाल जी। 2,60,000, ठीक है। 2,60,000 भाई इसकी डिमांड कर रहे हैं, ठीक है। हवाना अच्छा दूध कितना दस ने सॉरी 10 लीटर इंशाल्लाह। अभी गारंटी दूध नहीं, मुकम्मल गारंटी है ये दूध की। 10 लीटर दे रही है। तो डिमांड 280 तक फाइनल हो गई थी। 280 तक चले, कुछ ना कुछ बार्गेनिंग इसमें और भी हो जाएगी, ठीक है।
ये वाली गाय। बाकी दोस्तों मोबाइल नंबर आपको भाई का दे देते हैं जी। मोबाइल नंबर जी 0315। हाँ जी 37 है, सॉरी 0315 33 43 369 कॉन्टैक्ट नंबर है जी। ठीक है, इस नंबर पर आप भाई के साथ रब्ता कर सकते हैं जी। ठीक है, तो ये वाली खूबसूरत गाय इनके पास मौजूद है। आगे बढ़ते हैं जी। गाय मुझे बड़ी अच्छी लगी है जी, जेन्युइन मोनी गाय है ये वाली भी, और दूसरी भी भाई के पास मौजूद है। ठीक है, बहरहाल अच्छा पजान कितने दिन हुए गाय ने सुने ने? 8 दिन हुए। 8 दिन हुए। बच्ची बच्चा छात ना रहे। अच्छा, 2 टाइम कितना दूध देनी पिए? 15 लीटर भाई बता रहे हैं जी, 2 टाइम का। ठीक है, दंदों कितनी है? मुंह से 6 दांत है। कोशिश करूंगा यहाँ से भी आपको दिखाऊंगा। ठीक है, ये मेरी कोशिश है दोस्तों, जानवर आपको अच्छे से दिखाऊं। ये प्यारी है माशाल्लाह, यहाँ से देख सकते हैं जी। ठीक है, अच्छा डिमांड की आपने हो 3.5 लाख, फाइनल इरादा इंशाल्लाह 3.5 लाख में ये वाली। अगली गाय भी ये दिखाता हूँ जी। ठीक है, चोलिस्तानी यहाँ से देख सकते हैं जी। ये गबन है। और दंदो कितनी है खान जी? मुंह से 6 दांत है, यहाँ से देख सकते हैं। कितने दिन करनी है? तकरीबन 7-8 दिन है, 7 से 8 दिन लेती है। ठीक है, और डिमांड इसने की आपने हो 5 लाख। दंदो 6 दांत है, फाइनल इरादा? फाइनल ये? अच्छा ये फाइनल है। अच्छा ठीक है, अगली आपको दिखाता हूँ जी। जर्सी क्रॉस है। ठीक है, यहाँ से गबन है, ले रही है ये। ठीक है, ये यहाँ से दिखा देता हूँ दोस्तों। ये कोशिश करता हूँ कि ये यहाँ से। ठीक है, ये गबन है। दंदो कितनी है? यहाँ से करीब आना पड़ेगा मुझे भाई के, क्योंकि वो थोड़े से बार्गेनिंग में मसरूफ है। अच्छा ये दंदो कितनी है? 6 दांत। डिमांड 3.5 लाख। ठीक है, फाइनल इरादा कितना इंशाल्लाह? 10-20 ऊपर नीचे हो जाएंगे। ठीक है, तो ये वाली खूबसूरत गाय भाई के पास अवेलेबल है दोस्तों, यहाँ से भी आप देख सकते हैं। ठीक है, अच्छा खूबसूरत गायों का सेट मौजूद है भाई के पास। ठीक है जी, और ये एक है ताज़ी सुई है। बच्ची बच्चा असल ये मादी है जी इसके साथ। ठीक है, अच्छा खूबसूरत ये देख सकते हैं जी। ये हल्का सा डच क्रॉस भी है, डच फ्रीजन में है जी। ठीक है, अच्छा 2 टाइम कितना बोलो छोड़ा कोई दूध? 10 से 12 लीटर। ठीक है, यहाँ से देख। दंदो कितनी है? मुंह से 4 दांत वैड़ है जी। ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हैं, खूबसूरत चीज़ है। मुंह से 4 दांत वैड़ है दोस्तों। इसकी की डिमांड रखनी हो 3,30,000, फाइनल इरादा इंशाल्लाह? अच्छा 3,30,000 में दोस्तों फाइनल हो जाएगी। बहरहाल इसमें भी दोस्तों बार्गेनिंग करें तो हो जाती है, रेट ऊपर नीचे हो जाते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर आपको भाई का दे देता हूँ। मोबाइल नंबर दो अपना 0313 2815 756। केड़ा ग्राम है अपना? हाजी शाह जी। ठीक है, तो ये वाली खूबसूरत गायों का सेट भाई के पास मौजूद था। कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिया है दोस्तों। इसके साथ ही इजाज़त देते हैं। इस तरह की अच्छी वीडियो देखने के लिए पेज पे चैनल पे जुड़े रहें। अल्लाह हामी और नासिर। पाकिस्तान जिंदाबाद।